इट्स सो हेल्दी। I'm so happy that Shilpa thinks healthy things go crazy viral. बहुत सिंपल रेसिपी है। आप मूंग दाल लो, उसको कुकर में बॉईल करिए डबल पानी के साथ, उसमें आप साबूदाना डालिए, दोनों साथ में पकेंगे, ठीक है। जैसे कि अभी हम पक चुके हैं वैसे। अब दूसरे कढ़ाई में आप घी डालिए, काजू को रोस्ट करिए, फिर रेजिन्स डालिए, किशमिश। जलने से पहले उसमें कोकोनट का दूध जाना चाहिए। नहीं, पहले वो भी तो गया, इलायची का पाउडर। इलायची हम लोग, ये क्या है? गुड़ ले रहे हैं। माइंड ब्लोइंग। एक और चम्मच दे।